नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल मल्टीटास्क में। दोस्तों, आपका सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमें टाइम दिया, लाइक किया और सब्सक्राइब किया। दोस्तों, आज हम बात करते हैं बकरी पालन यानी कि गोट फार्मिंग की। आज के समय में सबसे बढ़िया मुनाफे वाला बिजनेस है गोट फार्मिंग। उसको आप घर में रह के कम इन्वेस्टमेंट में कम से कम पैसे लगा के आप बढ़िया से बढ़िया पैसा कमा सकते हैं। थोड़ा सा आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। दोस्तों, इसके लिए ज़्यादा जानकारी की भी ज़रूरत नहीं होती है। आप एक बकरी से भी व्यवसाय शुरू कर सकते हैं, दो से भी शुरू कर सकते हैं और जितना ज़्यादा आपके पास पूंजी है आप उतना ही इन्वेस्टमेंट करके व्यवसाय को शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम बात करते हैं बकरी के व्यवसाय के बारे में। तो उसके लिए सबसे पहले हमारे को थोड़ी सी जगह की आवश्यकता होती है। अब ये देखिए, थोड़ी सी जगह में ही आप सब कुछ कर सकते हैं। अपने घर के अंदर भी थोड़ी सी जगह लगा के और उसमें इस प्रकार से बकरियों के रहने की व्यवस्था करें। ये जाली आप देख रहे हैं, ये बाज़ार में उपलब्ध मिल जाती है 60 से 70 रुपये के पर केजी के हिसाब से। तो आप ये उपलब्ध आपके हर बाज़ार में हर जगह मिल सकती है। और 10 बाई 7 फुट के एरिया में 10 बकरियां, 5 से लेकर 10 बकरियां तक आप व्यवस्थित कर सकते हैं। उनकी सेफ्टी के लिए जाली का प्रयोग कर सकते हैं। आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थोड़ा सा आपके अंदर जज्बा होना चाहिए, थोड़ा सा आपके अंदर इच्छा शक्ति होनी चाहिए। घर में बचा हुआ फल फ्रूट, सब्जी का वेस्टेज, वो सब आपके काम आ सकता है तथा आप उसी वेस्टेज से मुनाफे के रूप में काम ले सकते हैं। और हरा चारा वगैरह जो भी आप व्यवस्थित करना चाहें व्यवस्थित कर सकते हैं। दोस्तों, हम मेरा आपको उद्देश्य ये है कि इसमें जो है ना, कम से कम खर्चे में आप बढ़िया से बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों, इस प्रकार से आप व्यवस्था करके जाले की व्यवस्था से आप घर के एक कोने के अंदर ही थोड़ी सी जगह में 5 से 10 बकरियां व्यवस्थित कर सकते हैं। ये दोस्तों, मैंने एक बकरी से शुरू किया था। अभी आप लोगों की दुआओं से मेरे पास कुल मिलाकर के 5 बकरियां हैं और धीरे धीरे इनकी ग्रोथ बढ़ती ही जा रही है। तो दोस्तों, आप भी कीजिए। अगर आपके पास खेती से संबंधित थोड़ा बहुत काम है तो उसी में जो वेस्टेज होती है उसके अंदर ही ये बकरियां एडजस्ट हो जाती हैं और आप अच्छी इनकम कमा सकते हैं। इस चाली को दिखाने का मेरा उद्देश्य ये है कि आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इनके लिए करने की ज़रूरत नहीं है। इनकी शेड वगैरह के लिए ज़्यादा व्यवस्था करने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ी सी जाली जिसकी कीमत बाज़ार के हिसाब से जो मैंने लगा रखी है, इसमें 600 से 700 रुपये की आपकी कीमत लगेगी और इसके अंदर आप 8 से 10 बकरियां आराम से अच्छी तरह से व्यवस्थित कर सकते हैं। बकरियों को बांधने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो आपस में अगर कोई जानवर उस पर हमला भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि जाले की हाइट 6 फुट के लगभग है और उनकी सुरक्षा की आपको कोई चिंता भी नहीं रहेगी। आप अंदर ही उसमें चारा डाल सकते हैं। जैसे मैंने अंदर चारा डालने के लिए व्यवस्था की हुई है, आप सामने देख पाएंगे तो कॉर्नर के अंदर व्यवस्था की हुई है जिसमें आप अच्छी तरह से चारा डाल सकते हैं। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई उम्मीद के साथ। तो